तो बच्चों आज ये सेट पहले भी पीछे करा चुका हूं मैं काफी सारे, अब ये कुछ बचे हुए रह गए आइदर और नाइदर नॉर। ठीक है, अब देखो आइदर और का प्रयोग कैसे करते हैं। ही मे बी ए फूल, ही मे बी ए शेफ्ड मैन, तो ही इज आइदर ए फूल और ए शेफ्ड मैन। अगला है द एनिमल मे बी ए फिश, इट मे बी ए स्नैक। द एनिमल आइदर ए, मे बी की जगह क्या है, आइदर ए फिश, और ये हट जाएगा बाकी का, ए स्नैक। ठीक है, सिट हेयर प्रॉपरली, गो अवे, तो आइदर बीच में कुछ भी नहीं है, स्टार्टिंग में यूज करेंगे इसका, आइदर सिट हेयर प्रॉपरली और गो अवे। ठीक है बच्चों, शी कैन टेक फ्रूट्स, शी कैन टेक स्वीट्स, तो आइदर शी कैन टेक फ्रूट्स और सीड्स, ये नहीं आएगा दोबारा। आगे आते हैं नाइदर नॉर, नाइदर नॉर, शी डिड नॉट टेक टी, शी डिड नॉट टेक कॉफी। अब ये डिड नॉट दो बार यूज किया हुआ है, शी डिड नॉट टेक टी और शी डिड नॉट टेक कॉफी, तो इसकी जगह क्या करेंगे, शी नाइदर शी टेक टी नॉर कॉफी। भाई वह चाय भी नहीं पीती है और वह कॉफी भी नहीं पीती है। नाइदर शी टेक टी नॉर कॉफी। शिवानी कैन नॉट डांस, नैना कैन नॉट डांस, तो नाइदर नॉर नैना कैन डांस। He has not eaten rice, he has not eaten chapatis, भी वह he has neither eaten राइस। ये लाइन हट जाएगी पूरी की पूरी, क्योंकि ये हम लिख चुके हैं पहले ही। अब क्या आएगा, नॉर चपातीस। ठीक है सर। ड्रिंकिंग इज नॉट गुड फॉर हेल्थ, स्मोकिंग इज नॉट गुड फॉर हेल्थ, तो नाइदर drinking is good for health nor smoking। ठीक है, क्लियर है दिमाग, समझ आया? अच्छा, नाइदर ड्रिंकिंग इज गुड फॉर हेल्थ नॉर स्मोकिंग। भाई सेहत के लिए ना तो दारू पीना अच्छा होता है, ड्रिंक करना, और ना ही क्या करता है, स्मोक करना अच्छा होता है। ठीक है बच्चों। रानी हैज नॉट कम टू ऑफिस, प्रतिमा हैज नॉट कम टू ऑफिस, तो यहाँ लिखेंगे नाइदर रानी
नॉट प्रतिमा, neither Rani has come to office nor प्रतिमा। ठीक है बच्चों, एक बात और थी, जैसे आप इसको और आसान तरीके से कर सकते हैं। अगर आप भूल जाते हैं ये वही पेपर में, जैसे मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ, तो आपने कुछ नहीं करना, जैसे ये मैंने लाइन लिखी है, मैंने ये रोका आप लोगों को ताकि डिस्टर्बेंस बन जाए हम लोगों के बीच में, ठीक है ना। अब जैसे इसको मैं एक यहीं पे करता हूँ, इसका आंसर है छोटा सा, जैसे she did not take tea, तो यहाँ पे लिख सकते हैं she neither take tea nor कॉफी। मैं चाय भी नहीं लेता, मैं कॉफी भी नहीं लेता। सिंपल हो गया। हो सकती है मिस्टेक शायद मेरे से भी हो, लेकिन आप ये दोनों अपने आप देखना भूलेंगे नहीं। जिससे जैसे ये था ना, शिवानी कैन नॉट डांस, नैना कैन नॉट डांस, तो नाइदर शिवानी, और यहाँ पे लिखा है शिवानी नाइदर डांस नॉर नैना। तो अगला बच्चों, नॉट ओनली बट आल्सो। कालिदास वाज ए पोएट, कालिदास वाज ए ड्रामेटिस्ट। तो देखेंगे बच्चों, कालिदास वाज नॉट ओनली ए पोएट, भाई कालिदास जी एक पोएट ही नहीं थे, वे एक ड्रामेटिस्ट भी थे। तो कालिदास वाज नॉट ओनली ए पोएट but also a games are good for the body, games are good for the mind। अब इसमें देखो गेम्स आर गुड फॉर द, दो बार दे रखा है ना यहां तक फॉर द। अब देखिएगा गेम्स are good not only for the body but also for the mind। ठीक है, क्लियर है। आगे आ जाइए, इन स्पाइट ऑफ, ये थोड़ा सा टिपिकल हो सकता है आपके लिए, लेकिन कोई घबराने की जरूरत नहीं है इसमें। जैसे हैज और हैव दिया है ना यहाँ पर, जैसे हैज और हैव दिया जाएगा तो आईएनजी में तब्दील करना है। और अगर आपको देखो इज दिया हो, मैं इसको इसलिए लिख रहा हूँ, बात मैंने पहले नहीं लिखा, कि जैसे यदि इज दिया है तो उसको उसके साथ बीइंग लगेगा। क्या लगेगा? बीइंग लगेगा। और अगर हैज दिया हैव दिया है, तो जैसे हैज दिया है तो उसको हैविंग में कन्वर्ट करें और स्टिल हट जाएगा, स्टिल हट जाएगा। ठीक है बच्चों, ये मैंने पहले नहीं लिखा, मैंने कहा जब बच्चों कराऊंगा जब बताऊंगा। शी हैज फेल्ड मैनी टाइम्स, ठीक है। She still hopes to succeed, तो having failed many times, she hopes to succeed। ठीक है, ठीक है बच्चों। she is hard up, she still help the brother, तो she is आ गया ना, लेकिन she नहीं लिखना आपने, क्या लिखना है? in spite of, in spite of पहले लिखेंगे, in
spite of being hard up, she still हट जाएगा, helps her brother. ठीक है, आया समझ में? He is ill, he still attend the school. तो in spite of समझना है पूरा. is आया तो क्या आएगा? being. being he still हट जाएगा, attends. ill he still हट जाएगा, attends the school. अगला आता है which माने क्या होता है? कौन सा. जैसे I ate food. अब द फूड बार बार नहीं लिखेंगे. I ate food which was hot. ठीक है. A bus will take you to the hospital. This is the bus. This is the bus. अब शुरू करेंगे. This is the bus. This is the bus which will, क्योंकि बस दोबारा नहीं लिखेंगे, take you to the हॉस्पिटल. ठीक है बच्चों, क्लियर है? ठीक है. अब आगे और कराएंगे आपको. 2 रह गए, 2 या 1-2, बाकी इनकी तैयारी घर पर भी करनी है आपने. ठीक है. आगे तो बच्चों अगला करेक्टर हमारे पास बचा है बिफोर. बिफोर माने क्या है? पहले. बिफोर माने पहले. द पेशेंट डाइड, द डॉक्टर केम लेटर. पेशेंट मर चुका था डॉक्टर के पहुंचने से पहले. तो द पेशेंट had died before the doctor came. लेटर हट जाएगा, लेटर नहीं आएगा इसके अंदर. अगला है I finished cooking food, all the guests first arrived. तो all the guests had arrived. फर्स्ट हट जाएगा, arrived before I finished cooking food. इसके बाद नेक्स्ट आता है माई फ्रेंड विल गो टू स्कूल, आफ्टर दैट ही विल कम टू माई हाउस. इसके अंदर बच्चों ये बताया गया माई फ्रेंड. माई फ्रेंड पहले लेना है और जैसे कम टू जैसे ही आता है स्टार्ट करते हैं हम लोग. माई फ्रेंड विल गो टू स्कूल नहीं लेंगे पहले. माई फ्रेंड विल कम टू माई हाउस. माई फ्रेंड विल come to my house before he. अब दोबारा will नहीं लेना है. he goes change into goes to school. ठीक है. आगे आता है ड्यू टू. ड्यू टू करने से पहले बच्चों जो एडजेक्टिव की सेकंड फॉर्म में चेंज करते हैं, वैसे तो जैसे ये फर्स्ट फॉर्म दे रखा है इसको कंपैरेटिव में चेंज करना है, जिसे हम कहते हैं सेकंड फॉर्म एडजेक्टिव.
ठीक है। और इसके अंदर जैसे ही दे रखा है, ही दे रखा है तो उसको लिखेंगे सेकंड फॉर्म में, ही या शी दे रखा है तो उसकी सेकंड फॉर्म क्या होती है, ही की हिज, और शी की होती है आपकी हर। जैसे आते हैं ही वाज इल, पहला ही वाज इल, ही डिड नॉट अटेंड द क्लास, तो ड्यू टू स्टार्ट करेंगे, ड्यू टू से, ड्यू टू, ही वाज इल है तो ड्यू टू हिज। अब इल की जो कॉम्परेटिव है सेकंड फॉर्म वो है आपकी इलनेस, ही did not attend the class, attend the class। अगला आता है she is poor। अब she का सेकंड फॉर्म क्या होता है, हर, she का सेकंड फॉर्म हर होता है, तो स्टार्ट करेंगे हम ड्यू टू से, ड्यू टू, she का होगा हर, ड्यू टू हर, पुअर का क्या होगा, पॉवर्टी, सेकंड फॉर्म जो एडजेक्टिव का बनता है कंपैरेटिव में, पॉवर्टी। शी कैन नॉट बाय ए न्यू यूनिफॉर्म। आपका आता है, अगला है ही इज ओल्ड, ही कैन नॉट वॉक, तो फिर वही स्टार्ट करना है ड्यू टू से, ड्यू टू। अब इज, ही की सेकंड फॉर्म आपकी होती है इज। अच्छा, ओल्ड का कॉम्परेटिव आपका सेकंड जो एडजेक्टिव की सेकंड फॉर्म है वो आपका होता है ओल्डर, ही कैन नॉट वॉक। तो बच्चों ये थे आपके, बच्चों अब ये आपके करेक्टर आपके कंप्लीट हो गए हैं। एक बार इनको और अच्छी तरह रिवीजन करके आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको कुछ और एग्जाम्पल पूछने हो या और एग्जाम्पल बताने हो तो प्लीज यू सजेस्ट मी। ओके, थैंक यू।